بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن صدق الله العظيم عزیز بزرگوں حدیث کے فقہ کے درس میں مسائل کے درس میں اس سے پہلے نکاح کے مسائل اور نکاح کے عنوان سے چند باتیں ہم نے سنی پچھلی دو تین مجلسوں سے طلاق کے تعلق سے گفتگو چل رہی ہے گزشتہ مجلس میں جو گفتگو ہوئی وہ طلاق کے تعلق سے کہ طلاق کس کو کہتے ہیں اور طلاق مجبوری کے باوجود یعنی یہ گناہ ہے لیکن اس کے باوجود شریعت میں رکھا گیا ہے تو ایک ضرورت ہے اور ایک مجبوری کی وجہ سے اور اس کی گنجائش کی جو مصلحتیں ہیں میں نے آپ کے سامنے گزشتہ ذکر کی تھی آج کی مجلس میں یہ ذکر کرنا ہے کہ طلاق دینا کس کا صحیح ہے یعنی کون طلاق دے گا تو طلاق ہوگی کیونکہ بہت سارے مسائل ایسے پیش آتے ہیں کہ بعض مرتبہ انسان کو اس کا علم ہی نہیں ہوتا ہے کہ میری طلاق ہوئی کہ نہیں ہوئی تو کون سے لوگوں کے دینے سے طلاق ہوگی الفاظ میں بعد میں ذکر کروں گا بھئی کیسا بولنے سے ہوگی طلاق جیسے صاف لفظوں میں بول دیا طلاق ہے طلاق ہے تو یہ تو کسی نے صاف لفظوں میں نہیں بولا لیکن ایسے لفظ میں بولا کہ جو طلاق بھی ہو سکتے ہیں یعنی چھوٹی کرنے کے بھی لفظ ہو سکتے ہیں اور دوسرے بھی جیسے مثال کے طور جھگڑا چل رہا تھا لڑائی چل رہی تھی بیوی بولی چھوڑ دو نے چھوٹی کر دو نے میرے کو جا اور شوہر بولا جا میں نے تیرے کو چھوٹی کر دی اب اس میں طلاق کا لفظ تو نہیں آیا تو کیا طلاق ہوگی کہ نہیں ہوگی تو یہ الفاظ کے بارے میں ہم آگے گفتگو کریں گے پھر ایک اور بحث ہے اس میں کہ کیسے دی جاوے بعض مرتبہ طلاق سنت جس کو کہہ سکے کہ بہتر طریقہ احسن طریقہ ایسے دینا چاہیے اور ایک ہے طلاق بدعی ایسا طریقہ کہ جو اچھا نہیں ہے تو انشاءاللہ یہ دونوں گفتگو ہم بعد میں کریں گے ابھی یہ آج کی مجلس میں یہ ذکر کرنا ہے کہ طلاق کس کا دینا صحیح ہے یعنی کون دے گا طلاق تو ہو جائے گی تو یصح ایقاع الطلاق من الزوج طلاق شوہر کے دینے سے واقع ہوتی ہے ایک جو بالغ ہو دو العاقل عقل مند ہو تین المختار الذی یعقل ہو جس کو اختیار ہو چار اسی طریقے سے طلاق کا کسی کو وکیل بنایا شوہر نے وہ دے رہا ہے تو طلاق ہوگی فلا یقع طلاق غیر الزوج لہذا شوہر کے علاوہ کی طلاق واقع نہیں ہوگی ولا الصبی بچے کی طلاق واقع نہیں ہوگی ولا المجنون پاگل کی طلاق واقع نہیں ہوگی ولا السکران نشے کی حالت میں دی گئی طلاق واقع نہیں ہوگی ولا المکرہ زبردستی کسی سے لی گئی طلاق واقع نہیں ہوگی ولا الغضبان غضبا شدیدا لا یدری معہما یعقل اور نہ ایسے شخص کی طلاق واقع ہوگی جو بہت غصے میں ہے اور ایسے غصے میں آ گیا ہے کہ جس کی عقل ہی جاتی رہی ہے غصے کی حالت میں جنون کی کیفیت اس پر طاری ہو گئی ہے یہ میں نے ترجمہ کیا ہے اس کا مطلب نہیں سمجھیں گے انہیں آدھو ادھری بات سمجھیں گے تو ہمیں وہاں تک بات سمجھ میں نہیں آئے گی ورنہ ہوتا یہ ہے کہ بھئی نشے کی حالت میں طلاق سن لی کہ مفتی صاحب نے بتایا ہے نشے کی حالت میں طلاق دی تو واقع نہیں ہوگی کسی کوئی پی پا کے آ گیا اور اس نے اپنی بیوی کو بول دیا کہ بھئی طلاق مفتی صاحب نے بولا طلاق نہیں ہوگی سمجھنا میں آگے ذکر کرتا ہوں کیسا نشہ جس میں طلاق نہیں ہوگی وہ نشہ کیا ہو اور اسی طریقے سے کوئی ایسا شخص غصے کی حالت میں طلاق تو عام طور پر طلاق غصے ہی میں تو ہوتی ہے کوئی راجی خوشی دیتا ہے کہ چلو اپنے ابے نے راجی خوشی چھوٹے ہوتے وہ یہ راجی خوشی چھوٹے والا وہ ایک اور جگہ پہ بھی بولتے ہیں وہ جب گھر میں لڑائی جھگڑا بہت ہو رہا ہے اور دو تین لڑکے ہیں
तो एक लड़का अलग रहने के लिए माँ बाप से चला जाता है कि राजी खुशी। कहाँ राजी खुशी, राजी खुशी है, राजी खुशी है, लेकिन एक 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 इस्तिलाह गढ़ ली गई है कि भाई हम राजी खुशी छूटे हो गए हैं, कारोबार चल रहा है जॉइंट पार्टनरशिप के अंदर, भाई आधा हिसाब मांगता है, दूसरा हिसाब नहीं दे रहा है, तीसरा वो कर रहा है, बात नहीं बन रही है, फिर आखिर में चलो अपने राजी खुशी छूटे हो जाते हैं। कहाँ राजी खुशी, कहाँ राजी खुशी। तो ये एक इस्तिला बस एक ऐसी घड़ ली गई है कि राजी खुशी, राजी खुशी तो असल में ये है कोई दिल में बुग्ज ना हो, कोई दिल में नफरत ना हो, कोई दिल में कीना ना हो। खैर ख्वाही बहुत ज्यादा दर्जे की दोनों पाई जाती हो, भाई की खैर ख्वाही हो, बीवी की, और इसी तरीके से माँ बाप की खैर ख्वाही हो, माँ बाप खुद ये चाहते हो, तो ऐसी शक्ल के अंदर वो अलग फिर हो रहे हैं, न चाहते हुए भी वो रुखसत हो रहे हैं, यानी माँ बाप कह रहे कि बेटा कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन वो भी नहीं चाह रहे हैं। और फिर ऐसे मौके पर अलाहिदगी अगर इख्तियार की जा रही है, किसी जरूरत, जरूरत मकान छोटा है, मोहब्बत दिल में वैसी बात, या कोई और किसी जरूरत के, तो वो वहां कहा जा सकता है राजी खुशी। लेकिन आम तौर पर राजी खुशी तो उसमें पीछे काउंस में ये छुपा हुआ होता है, अब बन नहीं रही है ना, इसलिए एक समाज के सामने कि भाई फाइट करके नहीं अलग हो रहे, अब बोल के जा रहे हैं, ये मतलब है राजी खुशी, तो ये मतलब है। इसलिए मैं बहुत ही मुअद्दमाना माँ बहनों से ये कहूंगा खास तौर पर कि ये अल्लाह ने हमें बर्रे सगीर के अंदर जो जॉइंट फैमिली सिस्टम दिया है, बहुत बड़ी अल्लाह की, यूं समझ लीजिए हमारे ऊपर अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, इसकी कदर करे, कदर करे इसकी। वरना होता ये है मगरबी कल्चर को फॉलो किया जा रहा है, मगरबी कल्चर को, हम दो हमारे दो, बस हम ही अपनी फैमिली को सिक्योर करेंगे और उनको तहजीब सिखाएंगे, उनके पता नहीं क्या क्या अंग्रेजी के अल्फाज कि वो हमारे अंडर में रहेंगे और इसी तरीके से उनकी ट्रेनिंग होगी और तरबियत होगी, दादा नाना ये सब चीजें जो होती है इसकी वजह से बच्चा बिगड़ जाता है। अगर यही बात होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोते नवासों से प्यार करना ना सिखाते, हुजूर तो मिंबर पर से उतर जा रहे, सब सहाबा देख रहे, हुजूर खुतबा दे देते मिंबर से उतर गए, कहा वो हंसने ना आ गए, इनको देखकर मैं सबर नहीं कर सका, अपनी नवासी उमामा को गोद में बिठाते थे। बल्कि बाज रिवायतों में यह बात मिलती है कि हुजूर ने, आज भी अरब में यह चीज आपको देखने मिल जाएगी, गोद में उठाकर हजरत उमामा को, गोद में नवासी को उठाकर नमाज पढ़ाई है हुजूर ने, गोद में उठाकर। तो ये जॉइंट फैमिली सिस्टम, इसलिए आने वाली बहुओं को चाहिए ये कि वो जिस घर में आ रही है उस घर को तस्लीम कर लेवे, तस्लीम कर लेवे, वहां जो औरत है उसको अपनी मां की शक्ल में, उसकी कड़वी कसीली को बर्दाश्त कर लेवे अल्लाह के लिए। वरना याद रखे, बद न बोले जेरे गर्दू घर को ई मेरी सुने, है ये गुम्बद की सदा जैसी कहे वैसी सुने। आज हम किसी को उसके माँ बाप से अलग करके ले जा रहे, मैं तो अपनी माँ के यहाँ जाकर बैठती हूँ, जब आपके पास अलग मकान की सहूलत हो तो मुझे आके ले जाना, बहुत कॉमन जुमला ये, जब आपके पास। अब जाहिर सी बात है इस जुमले के अंदर या इस तैयारी के अंदर वो अपने माँ बाप से अलग हो रहा है, पोते पोतियां ये अपने दादा दादी से अलग हो रहे हैं, और सबसे बड़ा जो नुकसान इस दौर में जो हो रहा है वो मादियत का, पैसों के लिहाज से, नया नई जगह, नया मकान, किराया उसका, खर्च पूरे घर का उसकी वजह से बढ़ जा रहा है। जाहिर सी बात है जब इंसान पैसे खर्च करने में टूटता है तो उसका सबसे बड़ा असर उसके घर में लड़ाई झगड़े की सूरत में पैदा होता है। आप देख लीजिए, तजुर्बा करके देख लीजिए जिंदगी के अंदर, जाहिर सी बात है पैसे पूरे खर्चा नहीं होगा, वो तो थी पहले की औरतें जो सबर शुक्र वाली थी, अब तो इल्ला माशा अल्लाह कहीं मिल जावे तो बहुत बड़ी मिसाल, अवार्ड सम्मान किया जाएगा ऐसी लड़कियों का कि जो सबर शुक्र के साथ है, फिर भी ऐसे गए गुजरे दौर में। लेकिन हम सुनते हैं दादा दादियों के, नाना नानियों के, उनके जमाने की औरतों के, कि वो आठ आठ दस दस बच्चों को भी बहुत अच्छी तरबियत के साथ पाल लेती थी और खुद छह
छापने का भी घर में काम करती थी या किसी जगह जाकर भी करती थी। अल्लाह ने उनकी बरकत से भी बहुत जबरदस्त निजाम को चलाया। उन्होंने घर को बांध के रखा था, मोहब्बत को उन्होंने सिखाया था। दरअसल कि मोहब्बत इस तरीके पर पैदा होती। खैर, जिमनन बात आई, जिक्र कर दी, इस जॉइंट फैमिली सिस्टम की कदर करे। आज हम अगर किसी के साथ ये मामला कर रहे हैं तो हम अपनी औलाद से ये तवक्को नहीं करनी है कि ये हमारी केयरिंग करेगा। आज हम किसी को लेके अलग हुए हैं तो हम तो फिर यही सोचे कि हमारा आइंदा जो जगह है वो घरड़ा घर ही होने वाला है। फिर हमें तो ये अलग मकान में नहीं जाए, हमको यहां से रवाना करेंगे कि चलो अब आप रवाना हो। आपने भी अपने माँ बाप के साथ यही किया था। एक किस्सा हमारे उस्ताद ने आज ही सुनाया, एक वाकया किताब में लिखा है। अल्लाह सही समझ अता फरमा दे। वे आजकल की बच्चियों को, खास तौर पर हमारे नौजवान नौजवान जो तबका है उस पर मेहनत करने की बड़ी जरूरत है, वरना मोबाइल की दुनिया ने फितने फसाद करके पैदा कर दिए, घरों को तबाह करके रख दिया। यहां आंख लड़ गई, यहां उससे लड़ गई, माँ बाप का घर छोड़कर चले जाते हैं बच्चे। सुना रहे हैं कि दरअसल एक लड़की का किसी के साथ मामला हो गया, इश्क आंख लड़ गई, मोहब्बत हो गई। माँ बाप समझा रहे हैं, घर वाले समझा रहे हैं, माँ बाप ने अपनी टोपी उतार कर सर में रख दी उसके, कि बेटी हमारी इज्जत का तो ख्याल कर ले। बेटी समझने के लिए तैयार नहीं है। अल्लाह की शान देखें। खैर, उसकी बात मतलब निकाह हो गया, बाप ने कह दिया जिस वक्त वो रुखसत हो रही थी कि इसको कह दो इस घर में से तुझे जो ले जाना है ले जा, जब तू ही जा रही है तो हम क्या करेंगे बाकी रखे किसी चीज को। खैर, वो रुखसत हुई। दो ढाई साल गुजरने के बाद उसके वालिद के किसी दोस्त से मुलाकात हुई। कहा कि अंकल जरा सुनिए। कहा बेटी सब खैरियत? कहा कि बहुत अच्छा, घर वाला कैसा रखता है जब आप उनके साथ भागी थी, माँ बाप को छोड़ा था? कहा बहुत अच्छा रखता है, कोई कमी नहीं, लेकिन मेरा दिल रोजाना रोता है। कहा बेटी क्यों रोता है, क्या बात क्या पैदा हो गई? कहा बात यह पैदा हो गई कि दरअसल अल्लाह ने उसको हिदायत भी दे दी, नेक भी बन गया, नमाजी भी बन गया, तहज्जुद भी पढ़ता है रोजाना, लेकिन हमारे यहां एक बच्ची पैदा हुई है। वो बाप अपनी बच्ची से बड़ी मोहब्बत करता है, बड़ा प्यार करता है, उस पर मर मिटने वाला है, लेकिन वो उसके लिए जाहिरी चीजें सब लेके भी आता है, खरीद के, खाने पीने खेलने सब चीजें, लेकिन उसको उसकी आइंदा जिंदगी की भी फिक्र है। वो रोजाना तहज्जुद के अंदर हाथ उठाता है और ये दुआ करता है, अल्लाह मेरी बच्ची को वैसा मत बनाना जैसी इसकी मां को आपने बनाया था। अल्लाहु अकबर। यानी ये जब किसी के साथ, यानी मेरे साथ भाग कर आई, अल्लाह मेरी बच्ची को किसी के साथ भागने से अल्लाह मेरी हिफाजत फरमा लेना। बदन बोले जेरे गर्दू गर कोई मेरी सुने है ये गुंबद की सदा, जैसी कहे वैसी सुने। ये आप जहन से निकाल दीजिए, मैंने अगर किसी के साथ गलत किया है, मैंने अपने माँ बाप के साथ अगर बदतमीजी पेश आया हूं, तो आप जुनेद बगदादी बन जाइए, आपकी औलाद आपके साथ वो मामला करके रहेगी। बर्रु आबा अकुम तबर्रु अबना अकुम, हदीस में है, तुम तुम्हारे माँ बाप के लिए नेक बन जाओ, तुम्हारी औलाद तुम्हारे कदमों में गिर जाएगी। लेकिन अगर तुमने अपने माँ बाप को आंख दिखाई तो याद रखना वो तो धक्के मारेगी, घर से निकालेगी वो तुम्हें, वो दिन दूर नहीं है। इसलिए अजीज बुजुर्गों, जरूरत इस बात की है कि वो बच्चियां, वो हमारी बहनें, शादी होती है और अभी दो चार महीने नहीं गुजरते हैं और फौरन फिक्र अलग हो जाने की, माँ बाप से अलहिदा कर लेने की। हाँ, अगर माँ बाप खुद राजी खुशी, उनको कोई परेशानी नहीं, लेकिन बाज मरतबा ये होता है माँ बाप तन्हाई में अकेले में रोते हैं कि हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है, हमारे साथ बैठकर कोई बातचीत करने वाला नहीं है, हमारा बच्चा हमारा हाल नहीं पूछ रहा है। हमारी बहू आई थी बड़े अरमानों के साथ, उसको लाया था, हम ही ने तो पसंद किया था, और आज इस दिन को देखने के लिए उनके साथ ये मामला किया जा रहा है। इसलिए सोचना इस बात पर जरूर, खास तौर पर हमारी माए और बहने, अगर हमने किसी को उनके माँ बाप से रुखसत किया है, दूर किया है, तो अल्लाह ऐसा मामला हमारे बच्चियों के साथ, हमारे घर वालों के साथ न कर दे। खैर, बात तो ये जिक्र करनी है,
लेकिन हालात सुनते हैं, मामला देखते हैं तो बाज़े मरतबा दिल रोने लग जाता है कि अल्लाह इस कौम को, इस उम्मत को पता नहीं क्या हो गया है, क्या मामला हो गया है, कौन सी जिंदगी के लिए ये तैयारियां कर रही है, आखिर कौन सी दुनिया के लिए। असल जिंदगी तो क्या होती है, माँ बाप के साथ होती है, भाई बहनों के साथ होती है, घर वालों के साथ होती है, और इसी तरीके से औलादें, बच्चे जो दादा नाना दादी नानी के दरमियान में जो परवान चढ़ते हैं उनकी एक लुत्फ ही अलग हुआ करता है। मिसाल गलत है लेकिन आमतौर पर दे दी जाती है, हमारे यहाँ गुजराती मुआशरे के अंदर ये मिसाल आमतौर पर दे दी जाती है कि बेटा जो होता है ना औलाद, वो मूड़ी होती है, और पोते पोते या नवासे नवासिया ये व्याज होता है। गलत मिसाल है लेकिन आमतौर पर ऐसा होता है। गुजरातियों से पूछो, उनको मूड़ी नहीं, पहले व्याज की बात करो, उनको उससे बड़ा प्यार होता है, बड़ी मोहब्बत होती है। ऐसा ही दादा दादे और नाना नानियों के साथ होता है मामला। हुजूर ने मोहब्बत करके बताई है, कितनी जबरदस्त मोहब्बत। एक मरतबा हजरत हसन को लेकर गोद में बैठे हुए थे, पेशानी को बोसा ले रहे, हजरत अकरा बिन हाबिस रजी अल्लाह अन्हु बैठे हुए थे, अल्लाह के रसूल आप इनको बोसा ले रहे। कहा कि हाँ, मैं तो अपने औलादों को, अपने नवासों नवासियों को तो चूमता हूं मैं। फरमाया मेरे तो 10 बेटे, मैंने तो कभी उनको बोसा नहीं लिया। फरमाया अल्लाह ने तुम्हारे दिल में से रहम को, मोहब्बत को निकाल दिया, तो अब मैं उसमें क्या कर सकता हूं। हदीस के अल्फाज है, हदीस के अल्फाज। बस मरतबा ऐसा लगता है कि दादा दादी नाना नानी बिगाड़ रहे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है, नहीं होता है ऐसा। उन्होंने जिंदगियां नहीं देखी, आप ही नवाई के दादा और दादी नाना और नानी बना और माँ बाप बने हैं आप ही। उन्होंने अपनी जिंदगियां नहीं गुजारी है, उन्होंने अपने औलादों को नहीं बड़ा किया है, सब उनको मालूम होता है, जिंदगियां उन्होंने गुजारी होती है, देखी होती है। अल्लाह हमें सही माना में इस पर गौर और फिक्र की तौफीक अदा फरमाए। तो तलाक के अल्फाज पर मुझे तो बात करनी है कि तलाक के वाके होने के लिए जो लफ्ज बोलने वाला हो, सबसे पहले तो वो बालिग हो। नाबालिग के तलाक वाके नहीं होती है। बालिग किसको कहते हैं? वो लड़का इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से जो 15 साल का हो गया हो, शरई लिहाज से जब वो 15 साल का हो गया है तो वो बालिग हो गया है। एहतलाम हो गया, बालिग हो गया है। मूछों के बाल निकल आए, वो बालिग हो गया है 15 साल के बाद। तो अलगर्ज ऐसे का अगर निकाह हुआ है और वो तलाक दे रहा है तो तलाक वाके हो जाएगी। नाबालिग है और निकाह कर दिया है और वो तलाक दे रहा है तो उसके तलाक वाके नहीं होगी, एक बात। दूसरी बात, पागल या कम अकल की तलाक वाके नहीं होती है। पागल मातू है, यानी कुछ समझ ही नहीं पड़ती, तसरुफ ही नहीं, गांडा है, अब उसका निकाह हो गया या निकाह हो जाने के बाद वो पागल हो गया। किसी ने मिजाइया वाकया भेजा कि आप रोजाना बीवी शोहर से कहती है, बीवी शोहर के ऊपर तो चुटकुले और मिजाइया वाकयात भी इतने बनते हैं, कैसा मालूम होता है कि सबसे ज्यादा यही। अच्छा, इससे भी बात समझ में आती है कि वाकई इन दोनों की जिंदगी में ही असल हंसी और मजा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जी के जन्नत में अकेले थे, दिल नहीं लग रहा था, जैसे ही हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, दादा का दिल लगने लग गया जन्नत में। तो असल जिंदगी तो यही है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मी आयशा से कहा करते थे बहुत से मरतबा, यही मोहब्बत बतलाने के लिए कि मियां बीवी का मकाम क्या है, मियां बीवी की अहमियत क्या है। तो खैर, अगर शोहर निकाह के बाद अगर पागल हो गया है बीवी के आ जाने की वजह से, लेकिन ऐसा पागल जिसको शरीयत पागल कह रही है। शरीयत किसको पागल कहती है? जिसकी अकल दिमाग खाली हो गया हो, तसर्रुफात कुछ समझ उसको नहीं पड़ती हो, अच्छे बुरे की पहचान उसमें खत्म हो गई हो और उसने बोल दिया जबान से, तो उसकी तलाक मोतबर नहीं। गांडेपन के अंदर अगर किसी ने बोल दिया तो उसकी तलाक मोतबर नहीं होगी। दो बातें हो गई। ऐसी शक्ल में अगर कोई हो तो शरी पंचायत यानी दारुल कजा में औरत चली जावे। तीसरी बात, बेहोश आदमी की तलाक भी वाके नहीं होती है। बेहोश आदमी, बेहोश हो गया, बेहोशी उस पर तारी हो गई है, और बेहोशी की हालत में अगर किसी के मुंह से, किसी के जबान से निकल गया, बेहोश आदमी, होश जिसको बाकी नहीं रहा है, नशे वाला नहीं, बेहोश हो गया, जिसको हम कहते हैं बेहोश हो गया, बेहोशी हो गया, ये गिर पड़ा है बेहोश होकर, और ऐसी हालत में जबान से निकल गई,
तो उसकी भी तलाक वाकई नहीं होती है, इसलिए कि उस वक्त सोचने समझने की जो सलाहियत खत्म हो जाती है। तीसरी बात, नींद की हालत में, कोई कितना घंटा ले रहा होगा कि नींद की हालत में भी बकरा है तलाक, तो नींद की हालत में जो है ना, बाज मरतबा बकने की आदत, बाज को तो चलने की आदत होती है नींद के अंदर, तो कोई अगर नींद की हालत में बक रहा है, और बहुत अजीब अजीब लोग पूरी पूरी कहानियां भी सुना देते हैं नींद के अंदर बकने बकने के अंदर, लड़ते भी है नींद में, जो दिन भर जो किया है अब वो नींद में भी लड़ना शुरू कर देते, फाइटिंग शुरू नींद के अंदर की भी बक रहे। अच्छा वो बाज मरतबा यही होता है, दिन में जब उसको बोलने नहीं दिया जाता है तो वो फिर नींद में बोलता है, उसको दिन में भी बोलने दिया जावे, तो वो नींद में अगर किसी ने बोलते बोलते अगर बोल दिया कि जहां मैंने तुझे तलाक दी नींद में, उसको इत्मीनान दिलावे कि भाई आप, अब उसको तो खबर नहीं होगी लेकिन उसके पड़ोस में बैठी अगर वो सुन रही है तो वो इत्मीनान रखे कि नहीं हुई है आपकी तलाक, अभी भी आप रहेगी इसके साथ ही। चौथी बात हो गई नींद की हालत। पांचवी, खौफ और दहशत की वो कैफियत जिसमें इंसान अकल खो बैठे, उस हालत की भी तलाक वाकई नहीं होगी, जिसको मैंने कहा नहीं यहां पर अभी जो बात जिक्र आई, अकल चली गई यानी एकदम बस मरतबा ऐसा कोई झटका कोई हादसा बहुत बड़ा किसी इंसान के साथ, अकल ही उसकी चली गई, हवास ही उसके खत्म हो गए, ऐसे हवास के अंदर वो अपनी जबान से, देखिए ये सब मसाइल जो मैं बयान कर रहा हूं जब ये पेश आवे ना तो ये तलाक के मामले, कम से कम तलाक के मामले में तो मुफ्तियों के पास चले जाओ, खुद अपने घर के मुफ्ती न बन जावे, ताकि उनके सामने पूरा मसला रखे कि भाई ये बात हुई मुफ्ती साहब, तो अब आप हमें इसमें बता दीजिए हलाल है या नहीं है, या फिर उसको इद्दत में बैठ जाना चाहिए, वरना सुनने के बाद भी बाज मरतबा सही माना में हम फैसला नहीं कर पाते। जैसे यही मसले में देख लिए, बेहोश आदमी की ये खौफ और दहशत के अंदर कोई आदमी है, तब और खौफ और दहशत के अंदर, खौफ और दहशत के अंदर जोर से गाड़ी निकल गई हमारे सामने से, टू व्हीलर गाड़ी निकली, हम बैठे हुए थे, एकदम दिल पर झटका लगा और ऐसे हालत में बीवी को बोल दिया, तो ये खौफ और दहशत नहीं है मोतबर, ऐसी खौफ और दहशत के जिसके अंदर अकल भी इंसान की खत्म हो गई उसमें तलाक। इसी तरह गुस्से, देखो गुस्से की हालत आ गई फिर, तो गुस्से की हालत के अंदर ऐसा गुस्सा जो जुनून पागलपन तक चला गया है, जिसके अंदर अकल से फैसला लेने की सलाहियत इंसान की खत्म हो चुकी है, वरना जितने भी गुस्से की हालत में तलाक दे रहे हैं जाहिर सी बात है वो लड़ भी रहे उससे, बोल भी रहे उससे, तो गुस्सा ठंडा भी करना है तो उसमें बोल रहे, तो ये गुस्सा वो वाला गुस्सा नहीं है कि जिसके अंदर तलाक वाकई नहीं होगी। आमतौर पर ये जो तलाक होती है वो तो गुस्से की हालत में जो होती है तो उसमें तो हो ही जाती है 100%, ये ऐसे केस आमतौर पर पेश नहीं आते। तो वो गुस्सा जिसके अंदर इंसान की अकल चली गई हो, तो ऐसी हालत के अंदर, इसलिए ऐसी सूरत में मुफ्तियाने किराम के पास मामला रखा जाए। सातवीं बात, और ये बड़ी अहम बात है, नशे की हालत में दी गई तलाक। आमतौर पर ये मसले पूछे जाते हैं, कोई शराब पीकर आया और उसने बीवी को तलाक दे दी, तो अब ऐसी हालत में तलाक वाके हो जाएगी नशे की हालत में दी गई, इसलिए कि देखिए आमतौर पर जो नशा होता है तो उसमें इंसान को इतना तो पता होता है ये मेरी बीवी है, ये मेरी माँ है, ये आसमान है, ये जमीन है, ये पंखे की चाप यहां पे है, एसी का बटन यहां से चालू होता है, इतनी खबर पड़ती है ना, दीन है, सब खबर पड़ती है, तलाक हो जाएगी। नशे की कौन सी हालत में तलाक वाकई नहीं होगी, चार शक्लें हैं, चार शक्लों के अंदर आप ये जहन में रखें, ऐसा नशा इंसान को वाकई हो गया हो जैसे कोई चीज बतौरे दवा के किसी ने इस्तेमाल की, अब उसका नशा इंसान को चढ़ गया, एक तो जानबूझ के नशा किया शराब पी तो उसमें हो जाएगी, लेकिन ऐसा नशा किया जो नशे की चीज तो नहीं थी लेकिन दवा के तौर पर इस्तेमाल किया, अब उसका नशा चढ़ा और ऐसी हालत में अगर किसी ने बक दी तलाक नहीं होगी, एक बात। दूसरी चीज, मरने के करीब था और सिर्फ शराब ही की बोतल रखी हुई थी, अगर वो नहीं पिएगा पानी, पानी की जगह पर उसको, तो वो मर जाएगा, बकदरे जान बचाने के पी ली और वो चढ़ गई शराब, तो भी तलाक वाकई नहीं होगी। तीसरी बात, किसी को जान से मारने की धमकी दी गई कि शराब पियो वरना जान से मार डालेंगे, ऐसी हालत में किसी ने पी ली और फिर जबान से ये नशा चढ़ के ये बात निकल गई, तो भी तलाक नहीं होगी। चौथी बात, ला इल्मी में कोई चीज पी ली, यानी कोई चीज जैसे मिसाल के तौर पर कोई चीज पानी की बोतल रखी हुई थी सलंग सलंग, जैसे आमतौर पर होता है फ्रिज के अंदर पानी की बोतल और एकदम बाजू में सिरके की बोतल भी रखी होती है, तो इंसान बाद मतलब पी जाता है, फिर पता चलता है कि तो सिरका था,
तो ऐसे किसी जगह होटल में गए, पानी की बोतल रखी हुई थी और शराब, वो खोली पानी की सेम सेम बोतल और शराब भी रखी हुई थी और पी गया, कुछ खबर नहीं थी, वो तो शराब थी, लेकिन अब वो चढ़ गई और ऐसी हालत में वो बोल पड़ा। तो ये चार हालत है, दवा के तौर पर किसी चीज को पिया, नशा चढ़ा, मौत का डर था जिसकी वजह से सिर्फ उस चीज के पीने की जरूरत पड़ गई, या इसी तरीके से जबरदस्ती किया गया, या लाइल्मी में, और ये नशा चढ़ गया, तो ऐसी हालत में तलाक नहीं होगी। वरना आम तौर पर जो मजे ले लेकर पीते हैं, मजलिसे सजा सजा कर पीते हैं और फिर आके घर पे बीवी के साथ झगड़े करते हैं, तो उनकी तो तलाक हो जाएगी। इसी तरीके से हंसी मजाक के अंदर अगर किसी ने तलाक दी, तलाक हो जाएगी। हंसी मजाक में कुछ भी नहीं कि भाई ये तो तलाक तो गुस्से में, तो मैं तो हंसी मजाक में देता हूँ, हो जाएगी। सलासुन जिद्दुगुन न जिद्दुन व हजलुगुन न जिद्दुन, तीन चीजें मजाक में भी हो जाती है, असल में भी हो जाती है। निकाह, लड़की बैठी हुई थी, दो और लोग बैठे हुए थे, शोहर बैठ, एक आदमी बैठा हुआ था, का मजाक मजाक में कि मैंने तुझे अपने निकाह में दिया, उसने बोला मैंने कबूल किया इतने मेहर में, दो गवाह मौजूद थे, भाई हो गई है मियां बीवी। मजाक में भी निकाह हो जाता है, आजाद, जैसे पहले होता ना गुलामों का दौर, उसमें मजाक मजाक में, गुलाम जाओ मैं तुझे आजाद करता हूँ, फिर आका बोले नहीं ना मैं तो मजाक करता, आका पद गया, आका अब हो गया हम आजाद, अब जाओ तुम तुम्हारे रास्ते। इसी तरीके से तलाक का भी मामला है कि मजाक मजाक में अगर किसी ने बोल दिया तो भी तलाक हो जाएगी। इसी तरीके से बीमार ने, अगर कोई बीमार है और होश की हालत में, बीमार है बीमार है, लेकिन सब होश हवास उसके पूरे बाकी है, और ऐसी हालत में अगर उसने तलाक दे दी तो तलाक हो जाएगी। इसी तरीके से गूंगे ने तलाक दी, कैसे देगी, लिखना तो आता होगा ना, कम से कम लिख के दे दी, या इशारे के जरिए से हो जाएगी तलाक। गूंगे का इशारा तो ऐसे ही होगा ना, बीवी को बता लेंगे, नाक की तरफ इशारा करते, और तलाक के लिए कुछ करेंगे उसके तौर पर जो उनके इशारों को समझते हैं, तो कहा ये इशारा उसने इसके लिए छुट्टी करने के लिए, तो वो ऐसे हो जाएगी। इसी तरीके से किसी को जबरो इकराह, यानी जबरदस्ती मजबूर किया गया, यहां तक कि जान से मारने की उसको धमकी दी गई। अच्छा ये बात आप जहन में रखें, जबरो इकराह, जबरदस्ती दो तरह की होती है, एक तो जान से मारने की धमकी, और वहां अपनी जान को बचाने के लिए अगर किसी ने दे दी तो अलमा ही मसला बयान करते कि तलाक नहीं होगी। लेकिन ऐसा जबरो इकरा था जिस जो इंसान उसको लगता था कि सब जबरदस्ती कर रहे, लेकिन वो जबरदस्ती में से निकल सकता था, जैसे मिसाल के तौर पर अम्मी के बेटा दे दे ना मेरे सामने देख के, तू दे दे, तू उसको छुट्टी कर दे, पप्पा कहते अगर तू नहीं देता तो मैं घर छोड़ के जाता हूं, ऐसा जबरो इकरा है। और ऐसी हालत में अगर उसने तलाक दे दी तो हो जाएगी तलाक, क्योंकि इस तलाक से वो रास्ता निकाल सकता था, जान नहीं चली जाएगी उसकी, वो मर नहीं जाएगा, लेकिन ऐसी जबरदस्ती उसके ऊपर हुई है कि उसको मरने का डर था, तो इन चीजों की वजह से तलाक वाकई नहीं होगी। तो ये चंद जो मैंने बातें जिक्र की, तकरीबन 9-10 बातें हैं कि जिनकी तलाक वाकई होती है और जिनकी तलाक वाकई नहीं होती है। इंशाल्लाह आइंदा जिक्र करें। اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل على محمد كما أنت أهل وفعل بنا ما أنت أهل فإنك أهل التقوى المغفرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم